Bismillahirrahmanirrahim. Good morning, everyone. How are you all? This is Mrs. Hafsa Ghaffar, Senior Teacher, Pakistan Studies, Divisional Public School, Chichawatni. Hope you are quite well, physically and mentally. Okay, let's start our today's discussion on today's topic. Our today's topic is Zahiruddin Muhammad Babur. Muslim rule in the subcontinent began in 633 AD from Makran. In 712 AD, Muhammad bin Qasim entered Sindh and afterwards reached Multan. Then Sultan Mahmud Ghaznavi, Sultan Muhammad Shahabuddin, Sultan Qutbuddin Aibak, and afterward Alauddin Khilji and Muhammad bin Tughlaq strengthened Muslim power in their successive terms. This continued through regimes of different families. In 1526 AD, Zahiruddin Muhammad Babur defeated Sultan Ibrahim Lodi and founded Mughal Empire. Babur was born in Farghana, now in Uzbekistan, in 1483 AD. His father, Umar Sheikh Mirza, was the ruler of Farghana. He was a Chagatai Turk and belonged to the stock of Amir Taimur. Babur's mother, Katlag Nigar Khanam, daughter of the ruler of Kashgar, Yunus Khan, was descendant of Mongol chief Genghis Khan. So by descent, Babur was section of two famous rulers of Central Asia. He inherited the power of Mongols and bravery and courage of Turks. Babur is a word of Turkish language which means lion. عزیز طلبہ، برِ صغیر پاک و ہند میں مسلم حکمرانی کا سلسلہ تو 633 میں مکران سے شروع ہو گیا تھا، اور اس کے بعد پھر 712 میں محمد بن قاسم سندھ میں ملتان میں آئے، اور بعد میں سلطان محمود غزنوی، سلطان شہاب الدین، سلطان قطب الدین ایبک اور علاء الدین خلجی، محمد بن تغلق، ان نے سب نے اپنے اپنے دور حکومت میں مسلم اقتدار کو مستحکم کیا. یہ سلسلہ مختلف خاندانوں کی حکومتوں کی صورت میں جاری رہا. پھر 1526 آتا ہے، ظہیر الدین محمد بابر پانی پت کی پہلی جنگ لڑتا ہے، اس میں ابراہیم لودی کو شکست دے کر مغلیہ سلطنت کی بنیاد رکھتا ہے ہندوستان میں. بابر 1483 میں فرغانہ یعنی جو اب ازبکستان ہے وہاں پیدا ہوا. اس کے والد کا نام عمر شیخ مرزا تھا، فرغانہ کا حاکم تھا، اور والدہ کا نام قتلغ نگار خانم تھا جو کہ کاشگر کے حاکم یونس خان کی بیٹی تھی. لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ بابر کی رگوں میں یعنی ترکوں اور منگولوں دونوں کا خون تھا، یعنی منگولوں کی طاقت تھی اور ترکوں کی ہمت و جرت اس کو وراثت میں ملی تھی. بابر ترکی زبان کا لفظ ہے جی، جس کے معنی ہیں شیر کے. ارلی لائف، Babur's father paid particular attention to the education and upbringing of his son. He taught Babur the knowledge and literature of Persian, Arabic and Turk languages, as well as the art of poetry. In personal grooming, he was greatly indebted to his maternal grandmother and mother. Babur noted in his autobiography, Tuzke Babri, that he learned courage and self-confidence in hard times from these two women. Babur was brought up in scenic mountainous regions, so his love for nature and natural beauty was inherited. In an early age, he excelled in arts of warfare like swordsmanship, archery and horse riding. بابر کے والد نے بیٹے کی تعلیم و تربیت پر خصوصی توجہ دی. اس کو فارسی، عربی اور ترکی زبانوں پر عبور حاصل تھا،
और इसकी शख्सी तरबियत में इसकी नानी और वालदा का बहुत असर है, जिसका उसने अपनी खुदनोश्त, अपनी ऑटोबायोग्राफी, अपनी किताब में तुस्के बाबरी में लिखा है कि उसको जुरत और मुश्किल वक्त में खुद एतमादी बरकरार रखने का हौसला उसकी इन दो खवातीन से मिलता है। डियर स्टूडेंट्स, बाबर को क्योंकि खूबसूरत पहाड़ी इलाके में इसने परवरिश पाई थी, तो इसको फितरत से, कुदरती हुसन से एक ख़ास लगाव था। शमशीर ज़नी, तीरंदाजी और शह सवारी में जैसे फ़नून में भी इसको खूब महारत हासिल थी। लिटरेरी टेस्ट, बाबर वॉज ए कॉम्पिटेंट मैन ऑफ लेटर्स एंड आल्सो एन अपीलिंग पोइट। ही हैड ए कम्प्लीट ग्रिप ऑन तुर्किश एंड पर्शियन लैंग्वेजेस। ही इज़ क्लास्ड अमंग एमिनेंट grammarians of Chughtai dialect of Turkish language and literature. His autobiography, Tuzke Babri, is considered an excellent piece of literature. It has been translated in many languages of the world. This book provided information about many aspects of Babur's age, from political matters to the life of ordinary people. Knowledge of Babur about subcontinent is amazing. बाबर पुरअसर अदीब, दिल नशीन शायर था। तुर्की फारसी दोनों ज़ुबानों पर उसे अबूर हासिल था। उसका शुमार तुर्की ज़ुबान व अदब में चुगताई लहजे के अहम इंशा परदाज़ों में होता है। इसकी ऑटोबायोग्राफी में या खुदनोश्त में तो उसके बाबरी में अपने अंदाज़े बयां और दिलचस्प मवाद के बायस आला दर्जे के अदब में शुमार किया जाता है और दुनिया की कई ज़ुबानों में इसका तर्जमा भी किया जा चुका है। तो बरसगीर पाक हिंद के बारे में बिलखसूस बाबर की मालूमात जो थी वो हैरत अंगेज थी। प्रैक्टिकल लाइफ, इन 1494 AD व्हेन बाबर वाज 11 इयर्स ओल्ड हिज फादर पास्ड अवे। ही हैड टू बियर द एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ द स्टेट। दिस वाज द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ हिज प्रैक्टिकल लाइफ। हिज ऑल प्रैक्टिकल लाइफ कैन बी डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स। In the first one, he was struggling to get his political position recognized in Central Asia, but after failing in his endeavor, he started his second part with his rule in India. 1494 का ये जिक्र है कि जी अभी बाबर 11 वर्ष का है और उसके वालिद साहब इंतकाल कर जाते हैं। कम उम्री में ही उसे रियासत की हुक्मरानी का काम संभालना पड़ा। यहाँ से बाबर की अमली ज़िंदगी का आगाज़ होता है। इसको हम दो हिस्सों में तकसीम करते हैं। पहले में वुस्त एशिया में अपनी सियासी हैसियत मनवाने के लिए कोशिश करता रहा और नाकामी के बाद उसने दूसरे दौर का आगाज़ हिंदुस्तान में अपनी हुकूमत के क़याम से किया। एक्सकर्शंस ऑफ बाबर इन सेंट्रल एशिया। इन द ईरा ऑफ बाबर देयर वर ओनली टू इम्पॉर्टेंट पोलिटिकल राइवल्स इन सेंट्रल एशिया। One was the king of Iran and other Shaybani Khan in the 10th generation from Genghis Khan. He founded a great empire in Central Asia which lasted from 1500 AD to 1598 AD. Babur had continuous fierce battles with Shaybani Khan during his stay there. बाबर की वुस्त एशिया में मुहिम जोई, इसके ज़माने में दो अहम इसके सियासी हरीफ थे। एक तो शाह ईरान था और दूसरा शैबानी खान था। चंगेज़ खान की 10वीं पुश्त में शैबानी खान आता है। उसने वुस्त एशिया में एक अजीम सल्तनत कायम की। ये सल्तनत 1500 से 1598 तक कायम रही। बाबर जब तक वुस्त एशिया में रहा, उसकी शैबानी खान से सख्त लड़ाइयाँ जारी रहीं। अटैम्प्ट टू कनकर समरकंद। समरकंद वंस द कैपिटल ऑफ अमीर तैमूर वॉज अमंग मोस्ट ब्यूटिफुल सिटीज ऑफ द वर्ल्ड। इट वॉज ए बिग ट्रेड सेंटर वेयर मर्चेंडाइज ऑफ डिफरेंट कंट्रीज वॉज ब्रॉट। बाबर वॉन्टेड टू कनकर दिस सिटी बिकॉज ऑफ इट्स ब्यूटी एंड लिंक्स विद तैमूर। मोरओवर ही कुड गेट इकोनॉमिक एंड पोलिटिकल बेनिफिट्स बाय कैप्चरिंग दिस सिटी। सो He consolidated his rule in Ferghana and then in 1496 AD attacked Samarkand but failed. However, another attempt after 1 year proved fruitful. He had spent hardly 100 days in Samarkand when he got the news that his cousin had captured Ferghana. Babur immediately left Samarkand for Ferghana but eventually lost both. However, he was not disheartened. Another attempt to win Samarkand and Ferghana was also unsuccessful.
At last, in 1498 AD, he succeeded in recapturing Ferghana. Those days, Shaibani Khan had annexed Samarkand. In 1500 AD, Babur had conquered Samarkand, but after 8 months, Shaibani Khan once again expelled him from this realm. Meanwhile, Babur's cousin took advantage of his absence and took back Ferghana once again. समरकंद अमीर तैमूर का पाया तख्त रहा। दुनिया के खूबसूरत शहरों में इसका शुमार है किया जाता है। ये शहर उस ज़माने में बहुत बड़ी तिजारती मंडी था। कई ममालिक से सामान तिजारत लाया जाता था। अमीर तैमूर से नस्बत और खूबसूरती के बायस बाबर समरकंद पर अपना कब्ज़ा जमाना चाहता था। इसके अलावा इस तारीखी शहर पर कब्ज़े से इसको मौशी और सियासी फ़ायदे भी हासिल हो सकते थे, लिहाजा उसने अफगाना पर अपने इक्तदार को मजबूत बनाकर 1496 में समरकंद पर हमला किया, मगर नाकाम रहा। एक साल के बाद उसने फिर कोशिश की, फिर वो कामयाब हो गया। समरकंद में अभी उसे 3 माह ही गुजरे थे कि उसे इतला मिली कि फरगाना पर उसके चचाजाद भाई ने कब्जा कर लिया है। वो समरकंद छोड़कर फरगाना का रुख किया। पीछे से उसके चचाजाद भाई ने समरकंद पर कब्जा कर लिया और बाबा ने फरगाना के लिए समरकंद छोड़ दिया, मगर एक ही बजाय उसको दूसरे से भी हाथ धोने पड़ गए, यानी वो दोनों उसको ही खो बैठा। लेकिन वो हिम्मत हारने वाला शख्स नहीं था। उसने समरकंद और फरगाना को हासिल करने की फिर कोशिश की, मगर नाकाम। 1498 में इन दोनों इलाकों में से फरगाना को फिर फतह करने में कामयाब हो गया। लेकिन उस ज़माने में शैबानी खान ने समरकंद को अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया था। 1500 में बाबर ने समरकंद को फतह कर लिया, लेकिन 8 माह बाद शैबानी खान ने ये इलाका फिर से छीन लिया। इसी दौरान फरगाना से बाबर की गैर हाजिरी का फ़ायदा उठाकर उसके चचाजाद भाई ने फरगाना पर भी कब्जा कर लिया। कैप्चर ऑफ काबुल एंड कंधार बाय बाबर। कंसीडरिंग दिस स्टेट ऑफ अफेयर्स, बाबर एंड हिज फॉलोअर्स डिसाइडेड टू एस्टैब्लिश देयर रूल इन काबुल एंड कंधार। सो इन 1504 AD बाबर कंकर्ड काबुल एंड 1511 AD विद द हेल्प ऑफ पर्शियन मोनार्क he managed to take possession of Kandahar, thus consolidating his rule in Kabul and Kandahar. Babur marched toward Indian subcontinent. In halat o waqiat ki roshni mein aziz tulba Babur aur uske saathiyon ne faisla kiya ki Kandahar aur Kabul par apni hukumat qaim karein. Babur ne 1504 mein Kabul fatah kiya, 1511 mein Shah Iran ki madad se Kandahar fatah kiya. इस तरह बाबर ने काबुल और कंधार पर अपनी हुकूमत को मुस्तहकम किया और फिर बरेसगीर पाक हिंद की तरफ बढ़ा। रीजंस ऑफ बाबर अटैक ऑन इंडियन सब कॉन्टिनेंट। ड्यूरिंग हिज स्टे इन काबुल बाबर मार्च्ड अपॉन इंडियन सब कॉन्टिनेंट। इनिशियली ही मेड स्मॉल इंकर्शंस बिटवीन 1516 to 1524 AD टू गेट इंफॉर्मेशन अबाउट जियोपॉलिटिकल situation of the region. At the time, northern areas of the subcontinent were under the sway of Ibrahim Lodi, who had caused some serious problems for himself through his personal attitude and political ambitions. His emirs and officials were annoyed because of his obstinate behavior, and governor of the Punjab, Daulat Khan Lodi, got so much irritated that he invited Babur to attack and promised his help. Babur accepted this invitation of Daulat Khan Lodi and marched against Lahore. In 1524 AD, he defeated the army of Ibrahim Lodi and got hold of Lahore. Daulat Khan Lodi was thinking that Babur will appoint him as governor of Lahore before returning back, but Babur nominated another interim governor and awarded Daulat Khan Lodi only the part of Jalandhar. After the departure of Babur, Daulat Khan Lodi once again got hold of Lahore of the whole Punjab. On hearing this, Babur asked his nominated governor to retaliate. But by that time, nearly all the emirs of Punjab had joined hands with Daulat Khan Lodi. In these circumstances, Babur decided to launch an attack on India himself. When the emirs of Ibrahim Khan Lodi heard about Babur's personal characteristics, they thought him as a better alternative and changed their allegiances. Many of them offered Babur their help in conquering India.
काबुल में क्याम के दौरान बाबर ने बरसगीर पाक हिंद का रुख किया, तो इब्तदाई तौर पे तो बाबर ने उसके जुग्राफी और सियासी हालात से जो है बरसगीर की आगाही के लिए 1516 से 1524 तक छोटे छोटे हमले किए। इस दौर में बरसगीर के शुमाली इलाकों पर इब्राहिम लोदी की हुकूमत थी। इब्राहिम लोदी अपने ज़ाती रवैयों सियासी ख्वाहिशात के बायस अपने लिए मुश्किल पैदा कर रहा था। उसके उमरा अफसरान उसकी सख्त मिजाजी से नाराज़ थे, बल्कि पंजाब के गवर्नर दौलत खान लोदी ने तो इब्राहिम लोदी से तंग आकर बाबर को हमला करने की दावत दी और उसे अपनी मदद का यकीन भी दिलाया। बाबर ने दौलत खान लोदी की दावत को कबूल करते हुए लाहौर पर हमला किया। इब्राहिम लोदी की फ़ौज को शिकस्त देकर बाबर ने 1524 में लाहौर पर कब्जा कर लिया। दौलत खान का ख्याल था कि बाबर अब उसको गवर्नर बना के खुद वापस चला जाएगा, लेकिन बाबर ने उसे सिर्फ जालंधर का गवर्नर बनाया और लाहौर में किसी और निगरान गवर्नर को मुकर्रर कर दिया। बाबर जब काबिल चला जाता है तो दौलत खान लोदी ने दोबारा पूरे पंजाब पर कब्जा कर लिया। बाबर को जब इस तमाम वाक़े की इतला मिलती है तो उसने अपने मुकर्रर करदा गवर्नर से कहा कि सुरिटेलिटेट करें, यानी जवाबी कार्रवाई करें, लेकिन तकरीबन तमाम जो हुक्मरान उस वक्त पंजाब के थे वो दौलत खान लोदी से मिल चुके थे। तो लिहाजा फिर बाबर ने फैसला किया कि वो खुद अब हिंदुस्तान पर हमला करेगा। बाबर की शख्सी खूबियों की शोहरत जब इब्राहिम लोदी के उमरा तक पहुंची तो उन्होंने इसे बेहतर अल्टरनेटिव, एक बेहतर मुतबादल समझते हुए अपनी वफादारियां बदल लीं और बाबर को हिंदुस्तान पर हमले के सिलसिले में मदद की पेशकश की। फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत 1526 AD। बाबर मार्च्ड फ्रॉम काबुल टू इंडियन टेरिटरीज एंड रीच्ड सियालकोट विदाउट मीटिंग एनी रेजिस्टेंस। इट वॉज हार्ड फॉर दौलत खान लोदी टू स्टैंड अगेंस्ट बाबर, सो ही एट वंस शोड हिज सबमिशन। बाबर कंकर्ड द वेस्टर्न टेरिटरीज ऑफ पंजाब एंड देन मार्च टूवर्ड दिल्ली। मीन वाइल इब्राहिम लोदी असेंबल्ड अ लार्ज आर्मी एंड रीच द बैटल फील्ड ऑफ पानीपत। दिस बैटल वॉज फॉट इन अप्रैल 1526 AD एंड बाबर वॉन इट। After vanquishing Delhi, Babur sauntered into Agra as a conqueror. पानीपत की पहली जंग 1526 में लड़ी गई। बाबर काबुल से हिंदुस्तान के इलाकों की तरफ रवाना होता है, बगैर किसी मजाहमत के सियालकोट पहुंच गया। दौलत खान लोदी का बाबर के मुकाबले में ठहरना मुश्किल था, लिहाजा उसने फौरन उसकी अताअत कबूल कर ली। पंजाब के मगरबी इलाकों को फतह करने के बाद बाबर दिल्ली की जानब बढ़ा। इस दौरान इब्राहिम लोदी के एक बड़े लश्कर के साथ पानीपत के मैदान में पहुंच गया। ये लड़ाई अप्रैल 1526 में लड़ी गई, जिसमें बाबर को फतह हुई। दिल्ली को फतह करने के बाद बाबर एक फातह की हैसियत से आगरा में दाखिल हुआ। रीजंस ऑफ बाबर सक्सेस इन द बैटल फील्ड ऑफ पानीपत। रीजंस ऑफ बाबर सक्सेस, नंबर वन इज ऑर्गेनाइज्ड आर्मी। Army of Zahiruddin Babur was small in numbers but very well organized. Babur gave particular importance to discipline in his army. He strictly punished any wrongdoer to warn others. Armies of Ibrahim Lodi and Rana Sanga were far numerous than Babur's. He commented on the unorganized army of Indians by saying that Indian army knows how to die but not how to fight. Technology of cannonball firing. Babur was the first person who used the technology of firing projectiles through cannons. He had a specialized contingent in his army for his and Rana Sanga were for his purpose who worked under the supervision of a master gunner. Presence of artillery in Babur's army was enough to prove him superior against his rivals. Other weapons of warfare like arrows and swords were less effective in comparison to cannons. Artillery could give maximum harm to the enemy. Above all, due to artillery fires, Ibrahim Lodi's elephants agitated and stamped his own soldiers. Consequently, Ibrahim Lodi's main army was soon in disarray. बाबर की पानीपत जंग में कामयाबी की पहली वजह तो थी जी ऑर्गेनाइज्ड या मुनज्जम फौज। जहीरुद्दीन बाबर की फौज तादाद के लिहाज से तो कम थी, लेकिन मुनज्जम थी।
बाबर अपनी फौज में नज़्म व ज़ब्त के को ख़ुसूसी अहमियत देता था और अगर कोई गलती करता था तो उसको ऐसी इबरतनाक सज़ा देता कि बाकियों के लिए एक लेसन बने, बाकियों के लिए एक मिसाल बने। बाबर की फौज के मुकाबले में इब्राहिम लोदी और राणा सांगा की अफवाज की तादाद तो ज़्यादा थी, लेकिन बाबर कहता था कि हिंदुस्तानी फौज मरना तो जानती है लेकिन लड़ना नहीं जानती। दूसरा पॉइंट है तोप से बारूद फेंकने की टेक्नोलॉजी बाबर ने इस्तेमाल की। उसकी फ़ौज में इस काम के लिए एक मखसूस दस्ता था, एक माहिर तोपची होता था जो कि फ़ौज में तोपखाने का होना उसे अपने हरीफों पर फौजी बर्तरी दिलाने के लिए काफ़ी था। इसके अलावा दूसरे जंगी हथियार तीर तलवार तोप के मुकाबले में कम मौसर होते थे। मिलिट्री स्ट्रेटजी, बाबर यूज टू ले आउट ए डिटेल प्लान बिफोर एनी इंगेजमेंट। बिफोर स्टार्टिंग फाइट ही वुड सर्वे द सराउंडिंग एरिया एंड एनालाइज हिज ओन एंड एनिमी मिलिट्री स्ट्रेंथ। फॉर एग्जाम्पल इन द बैटल ऑफ पानीपत ही वॉज कम्पीटिंग विद ए वेरी लार्ज हॉर्ड टू कवर अप हिज न्यूमेरिकल इन्फेरियरिटी। ही यूज द एरे ऑफ कार्ड्स एज ए डिफेंस लाइन to stop the advance of the enemy. Similarly, he used to dig a trench or place obstacles for the safety of his army. He actively monitored every move and maneuver in the battlefield and would control his army through quick and ingenious decision. In comparison to Babur, Indian generals were not well versed in war tactics. For example, Ibrahim Lodi did not array his army properly, hence it fought haphazardly. Fighting spirit of the army, Babur's army was far away from their homeland. A minor mistake would mean death and dishonor. This thought would fuel the fighting of Babur's army. On the other hand, Indian soldiers lacked the will to fight and discipline. एक तो जी फौजी हिकमत अमली जो थी बाबर बनाया करता था जंग से पहले और इर्द गिर्द का माहौल, अपनी ताकत, दुश्मन की ताकत, सिपाहियों की कारकर्दगी को मद्देनज़र रखता था। मिसाल के तौर पर पानीपत की जंग में उसका मुकाबला एक बहुत बड़े लश्कर से था। उसने अपनी फौजी कमी को पूरा करने के लिए छिकड़ों के कितारों का इस्तेमाल किया जिसका मकसद दुश्मन की पेशकदमी को कंट्रोल करना था। बाबर के मुकाबले में हिंदुस्तानी फौज के जर्नैल जंगी हिकमत अमली से बेहतर तौर पर वाकिफ ना थे। मिसाल के तौर पर इब्राहिम लोदी ने अपनी फौज को किसी तरतीब या तयशुदा हिकमत अमली पर लड़ाने की बजाय महज बेतरतीबी और बदनज़मी से लड़ाया। और चौथा पॉइंट है जी कि फौज में लड़ने का जज्बा। फौज का बाबर की जो फौज थी अपने वतन से दूर थी, मामूली गलती का मतलब मौत और जिल्लत था। इस ख्याल से बाबर की फौज की अहलियत और लड़ने का जज्बा बढ़ गया। इसके बरक्स जो हिंदुस्तानी सिपाही थे उनके लड़ने के जज्बे और नज़्म ज़ब्त का उनके अंदर फुकदान था। बैटल ऑफ कनवाहा 1527 AD, रूलर ऑफ मेवार राणा सांगा वाज वन ऑफ द पर्सन हु इंस्टिगेटेड बाबर टू इन्वेड इंडिया। Rana Sanga thought that Babur would return after sacking and plunder at his ancestors Timur had done. He would then be able to establish a Rajput state in a crisis caused by Babur's departure. Babur's decision to take a permanent residence in India perturbed the ambitions of Rana Sanga, so he decided to expel him from India. Armies of Babur and Rana Sanga confronted each other in the battlefield of Kanwaha near Agra. Army of Rana Sanga was more than 10 million, which caused some fear among Babur's army. Prediction of an astrologer exacerbated their embarrassment even more. Astrologer told that stars were not in favor of Babur. Soldiers were dismayed. In this situation, Babur gave a stirring speech which gave a new energy to the army. Babur assembled his army and addressed thus, "Don't you know that there is a distance of many months between our homeland and this country? If we are defeated, what will be our fate? What will happen to us, to our homeland and city? We will have to face strangers and foreigners. Everyone should remember that every living being has to die. Life invariably ends with death. A courageous death is better than the life of disgrace and infamy.
also, it is better that each one of us should consider two options. First, to fight for Allah and become a Ghazi, and second, die while fighting and get the honor of a martyr. These two things guaranteed our well-being. This address fully revived the energy of the army. They all took oath on the Holy Quran to fight till their last breath. Preparations for the war were completed. Babur adopted the more or less same strategy as he adopted in the battlefield of Panipat. कनवाहा की जंग 1527 में लड़ी जाती है. मेवाड़ का जो राजा यानी राजस्थान का जो हुक्मरान था राणा सांगा का ख्याल था कि बाबर अपने जद अमजद अमीर तैमूर की तरह आएगा, लूट मार करके वापस चला जाएगा और उसके जाने के बाद जो बहरान पैदा होगा वो उसका फ़ायदा उठाकर एक राजपूत रियासत कायम करने में कामयाब हो जाएगा. बाबर के हिंदुस्तान में मुश्किल क्याम करने के फैसले से राणा सांगा को अपने अजायम पूरे होते नजर ना आए तो उसने बाबर को हिंदुस्तान से निकालने का फैसला किया. दोनों अफवाद यानी बाबर और राणा सांगा की फौजों का आमना सामना आगरा के नवाह में कनवाहा के मैदान में हुआ. राणा सांगा का लश्कर 1,00,000 से ज्यादा अफराद पर मुश्तमिल था. बाबर के सिपाही उसे देखकर घबरा गए और फिर एक नजूमी ने भी पेशगोई कर दी कि सितारे बाबर की फेवर में नहीं हैं, बाबर के हक में नहीं हैं. तो बाबर के सिपाही तो बिल्कुल ही दिल छोड़ बैठे. तो अजीज उल्बा, इस मौके पे बाबर ने एक बड़ी पुरजोश तकरीर की थी. उसने फरमाया कि क्या तुम नहीं जानते कि हम अपने वतन से और इस मुल्क से के दरमियान महीनों की मसाफत है. अगर हम हार गए तो हमारा हशर क्या होगा, हम कहाँ होंगे, हमारा वतन और शहर कहाँ होगा, हम अजनबियों और गैर मुल्कियों से दो चार होना पड़ेगा. हर शख्स याद रखे कि जो इस दुनिया में आता है वो फना ज़रूर होता है, जो ज़िंदगी शुरू करता है आखिर मौत का प्याला पीना ही पड़ता है. मजीद बाबर ने ख़ताब करते हुए फरमाया कि शानदार मौत ज़िल्लत और बदनामी की ज़िंदगी से बेहतर है. इसलिए बेहतर है कि हम में से हर शख्स अपने सामने दो मुतबादल रख ले, खुदा की राह में लड़े, फतह पाए और गाजी कहलाए, वरना लड़ते लड़ते मर जाए और शहादत का दर्जा हासिल करे. यही दो बातें हमारी बहबूद की जामिन है. जिसतलबा ये तकरीर का सुनना था कि तमाम जो सिपाही थे उन्होंने कुरान मजीद पे हत्या की कसम खाई कि हम आखिरी दम तक दुश्मन का मुकाबला करेंगे.